बंदा चाहिए मालिश करने वाला। जी अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका अपना मुदस्सिर मलिक। उम्मीद है आप सब ठीक और खैर खैरियत के साथ हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल, तो जैसा कि आप देख सकते हैं कट्टे की जो है मालिश वगैरह हो रही है, इसकी सफाई सुथराई भी हो रही है और इसकी तैयारी है। ईद कुर्बानी के लिए तैयारी हो रही है। ये जानवर तैयार हो गया है। जैसे ये एक हमारा खूबसूरत सा कट्टा है, आप देख सकते हैं, और इसे इसकी मालिश की जा रही है। तो आप ये देखें जी, ये आप देख सकते हैं। ये वीडियो बिरादर अलेक्सी हाँ। तू बड़ा खुश होना पुनू हिते को अमरीका लेकिन वजन ये बंदा चाहिए मालिश करने वास्ते। तू की देखता पुनू? तो जी जैसा कि आप देख रहे हैं कि जी यहाँ पे जो है मालिश हो रही है, हमारे कट्टे की मालिश हो रही है, मलिक आबिद कर रहा है। और जो है ये इसके साथ ये पुन्नू खड़ा हुआ है, ये देखें जी, ये अभी मालिश हो रही है, आप देख रहे हैं यहाँ पे, ये देखें आप। ये जो है ना, इसकी पूंछ को लगाया जा रहा है तेल, इस पर जख्म ना हो, इस पर मक्खी ना बैठे, तो आप देख सकते हैं। चलना हुआ तू आपको कैसा लगा है ये आपने बताना है, मुझे कमेंट में बताना है। ये आपको कैसे लग रहा है, ये जो कट्टा है, ये ईद के लिए तैयारी हो रही है इसकी, ये आप यहाँ पे देख सकते हैं। उम्मीद है आपको मेरी आज की वीडियो आई होगी पसंद, तो कर दे मेरे चैनल को सब्सक्राइब। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, खुदा हाफिज़।